क्या बच्चों को ऐसे हिकअप्स आने के टाइम पे इरिटेशन होता है क्या? क्योंकि ये मेरा बेटा बहुत इरिटेट करता है जब भी इसको हिकअप्स आता है तो इज़ लाइक मुझे हिकअप्स नहीं चाहिए, बंद कर दो। बहुत इरिटेट होता है, आई डोंट नो व्हाई। जब तक हिकअप्स कम नहीं होंगे तब तक ऐसे ही करते रहेगा। इतना इरिटेट होगा कि दूसरा सामने वाले इरिटेट हो जाते हैं उसके रोने से। अभी थोड़ा स्टार्ट कर रहा है, जैसे उसका मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा हिकअप्स का, इसका रोने का फ्रीक्वेंसी चालू हो जाता है। इतना बढ़ा देता है कि मतलब शांत नहीं होगा। फिर एक बार रोना स्टार्ट होता है तो क्या ये नॉर्मल है? किसी को अगर आइडिया है तो बता देना। मेरे बड़े बेटे के साथ ऐसा इशू नहीं था, वो इतना इरिटेट नहीं होता था, बट पता नहीं क्यों ये बहुत इरिटेट होता है। मतलब 2-3 हिकअप्स आएगा तब तक थोड़ा शांत रहेगा, फिर जैसे ही हिकअप्स का फ्रीक्वेंसी बढ़ना शुरू हो जाता है, इसका इरिटेशन के लेवल्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं। जैसे आप अभी देख रहे हो, मतलब वो खुद इरिटेट हो रहा है, अभी स्टार्ट हो रहा है उसका इरिटेशन। आप प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा अगर किसी बेबी के साथ भी ऐसा है या नॉर्मल है या कुछ इशू है ऐसा, तो प्लीज़ कमेंट में बता दीजिएगा कि ये नॉर्मल है कि नहीं।